आजकल सर्दी जुकाम बहुत हो रहा है लोगों को, तो एक तो श्वासारी प्रवाही हमने पूरे देश वासियों को उपलब्ध करवाई। श्वासारी काढ़ा और गिलोय का काढ़ा, जिनकी कफ की प्रकृति है ना, उनको तो ये रोज सेवन करना चाहिए। जैसे देखो 3 तरह की हमारी प्रकृति है, वात पित्त कफ की। वैसे तो 5 प्रकार की प्रकृति हैं हमारी, एक वात, एक पित्त, एक कफ, यह आयुर्वेद की दृष्टि से। फिर किसी की त्रिदोष, किसी में 1, किसी में 2, किसी में त्रिदोष बढ़ जाते हैं। फिर एक है कि दोषों का संतुलन हो गया है, तो ये स्वस्थ प्रकृति है। एक वात की प्रकृति, एक पित्त की, कफ की, फिर एक त्रिदोषों के विकृत होने की, और फिर एक ये त्रिदोष संतुलित हो गए। और फिर इससे भी एक अलग प्रकृति है, वो हमारा स्वभाव है। जिनकी कफ की प्रकृति है, खांसी बहुत आती है, तो खांसी के लिए रामबाण है, एक तो एक खदरे आदि बटी, 2 गोली मुंह में डाल लो, खांसी नहीं आएगी। जिनको रात को सोते सोते बहुत खांसी आती है, नींद ही खुल जाती है, फिर बहुत बुरी हालत हो जाती है, तो ये खदरे आदि बटी 2 गोली मुंह में डाल करके रात को सो जाओ, रात भर खांसी नहीं आएगी। फिर ये छोटी छोटी बातें लोगों को पता ना। गिलोय और श्वासारी का क्वाथ रोज पीते रहे। किसी किसी की कफ की प्रकृति ही होती है। मैंने देखा बहुतों को सर्दी आते ही सर्दी लग जाती है, उनको सर्दी जुकाम शुरू हो जाता है, कफ, और पूरी सर्दी बीत जाती है और उनकी सर्दी जुकाम कफ एलर्जी की बीमारी जाती ही नहीं है। तो श्वासारी क्वाथ गिलोय ताजा ले तो बहुत अच्छा, नहीं तो सूखी अपने मिल जाती है।